नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल कुक यात्री पर। आज मैं आप सभी के साथ अदरक और गुड़ से बनी खट्टी मीठी गटागट की रेसिपी शेयर करने जा रहा हूँ। ये रेसिपी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल होगी, साथ ही बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है। इस सर्दी सीजन में हेल्थ से जुड़ी छोटी मोटी समस्याओं को हम इस खट्टी मीठी गटागट के थ्रू दूर करने वाले हैं। तो चलिए परफेक्ट ट्रिक और मेजरमेंट के साथ इस हेल्थफुल रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। अगर मेजरमेंट की बात करूँ तो इसमें 3 इंग्रेडिएंट ही ऐसे हैं जो हमें ध्यान में रख के डालने हैं। बाकी के इंग्रेडिएंट कम ज़्यादा भी चलेंगे। यहाँ पर मैंने 100 ग्राम अदरक लिया है, जिसको धोकर इसके छिलके को मैंने अच्छे से उतार लिया है। इसी 100 ग्राम अदरक के बेस पर मैं आगे के 2 इंग्रेडिएंट का मेजरमेंट आपको बताऊँगा। यहाँ मैंने 125 ग्राम गुड़ का इस्तेमाल किया है, यानी 100 ग्राम अदरक में हम 125 ग्राम गुड़ का यूज़ करेंगे। 100 ग्राम अदरक का जस्ट हाफ यानी 50 ग्राम अमचूर पाउडर का इस्तेमाल करेंगे। लगभग 50 ग्राम चीनी लिया है, जिसका उपयोग इस रेसिपी में ना के बराबर होगा। 1 टेबल स्पून जीरा और हाफ टेबल स्पून काली मिर्च को हल्का भून लिया है, जिसका पाउडर बनाकर हम आगे इस रेसिपी में यूज़ करने वाले हैं। सबसे पहले हम इन सारे अदरक को नाइफ की हेल्प से छोटे छोटे पीसेस में डिवाइड कर लेंगे। अब एक ग्राइंडर जार में सबसे पहले चीनी को डालकर उसको पीस लेंगे और एक महीन पाउडर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, चीनी का महीन पाउडर रेडी हो गया। अब इस पाउडर को एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। अब उसी जार में अदरक के पीसेस को डालकर इनका भी एक स्मूथ पेस्ट रेडी कर लेंगे। ये लीजिए, अदरक का पेस्ट भी रेडी हो गया। इसको भी एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब गैस की फ्लेम को ऑन करके एक कढ़ाई चढ़ा देंगे और अदरक के पेस्ट को कढ़ाई में डालकर एक स्पून की हेल्प से इसको धीरे धीरे लो फ्लेम में सौटे करेंगे। वो भी तब तक जब तक अदरक का कलर पककर हल्का रेड ना हो जाए। दोस्तों, वैसे तो अदरक के फ़ायदे हम सभी को अच्छे से पता है, फिर भी मैं यहाँ आपको कुछ मेन फ़ायदे बता देता हूँ। अदरक औषधि गुणों से भरपूर होती है। यह आयरन, कैल्शियम, आयोडीन, विटामिन सहित कई पोषक तत्वों का भंडार है। सर्दी जुकाम हो या फिर गले में खराश, अदरक सभी मर्ज का असरदार उपाय है। अदरक के नियमित सेवन से घुटने के दर्द में भी आराम मिलता है। इसके सेवन से इम्यूनिटी स्ट्रांग होती है, साथ ही वायरल इन्फेक्शन का भी खतरा टलता है। अदरक में डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं, जिससे एसिडिटी के वक्त इसे खाने पर बहुत राहत मिलती है। इसके अलावा भी अदरक के बहुत सारे फ़ायदे हैं, जो मैं 1 बाय 1 एक्सप्लेन करूंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी और आप सभी लोग बोर हो जाएंगे। तो अभी इतना ही रखते हैं। एक ज़रूरी पॉइंट दोस्तों, अदरक खरीदते टाइम एक बात का ध्यान रखें कि अदरक रेता वाली ना हो, क्योंकि रेशा वाली अदरक का गटागट दांतों में खाते टाइम फंसता है। ये देखिए दोस्तों, अदरक का पेस्ट पूरी तरह पक गया है और हल्का रेड कलर का भी हो गया है। तो इस स्टेज पर अब हम इसमें गुड़ डालेंगे और एक स्पून से अच्छी तरह अदरक और गुड़ को डुलाएंगे, जब तक ये एक दूसरे से अच्छी तरह नहीं मिल जाते। अब जब हमने गुड़ ऐड ही कर दिया है तो हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इसके कुछ फ़ायदे को भी जान लेते हैं। गुड़ लीवर को स्वस्थ बनाता है और हमारे ब्लड से हार्मफुल टॉक्सिन को बाहर निकालता है। साथ ही बॉडी में ब्लड सर्कुलेशन को बेहतर बनाता है। सर्दियों में गुड़ का सेवन ज़रूर करना चाहिए दोस्तों, क्योंकि इसकी तासीर गर्म होती है, जिससे हमारी बॉडी को सर्दी, जुकाम और कफ से राहत मिलती है। गुड़ का सेवन करने से पेट में गैस की समस्या नहीं होती और पाचन क्रिया भी दुरुस्त रहती है। डेली गुड़ खाने से पिंपल प्रॉब्लम नहीं होती है और स्किन में ग्लो भी आता है। साथ ही गुड़ शरीर में आयरन की कमी को पूरा करता है। आई थिंक गुड़ के इतने एडवांटेजेस काफ़ी हैं।
जब अदरक और गुड़ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो इस स्टेज पर हम इसमें पिसा हुआ जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर, हाफ टेबल स्पून नमक, हाफ टेबल स्पून काला नमक और 1/4 टेबल स्पून हींग मिलाकर इन सभी को अच्छी तरह मिक्स करेंगे। जब ये सभी चीज़ें अच्छे से मिलकर पक जाए तो हम अपना लास्ट इंग्रेडिएंट यानी अमचूर पाउडर को डालेंगे और इसको भी इस मिक्सचर के साथ अच्छी तरह मिलाएंगे और थोड़ी देर तक पकाएंगे। जब आमचूर पाउडर अच्छी तरह मिल जाए और मिक्सचर थोड़ा गाढ़ा हो जाए तो इस स्टेज पर गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और सारे मिक्सचर को एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। जब मिक्सचर थोड़ा ठंडा हो जाए तो थोड़ी सी पीसी हुई चीनी हथेली पर रखेंगे और मिक्सचर का छोटा सा टुकड़ा चीनी लगी हथेली पर रखेंगे और दूसरी हथेली की हेल्प से इसको गोल करके एक गोली का शेप दे देंगे। ये देखिए दोस्तों, हमारी सुंदर सी खट्टी मीठी गटागट गोली बन गई। इसी तरह से सारी गटागट गोलियां बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये लीजिए, सारी गटागट गोलियां बनकर रेडी हो गई है और ये खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है दोस्तों। अगर आपके घर के बच्चे इसको एक बार खाएंगे ना तो आपसे बार बार मांग कर खाएंगे। दोस्तों, अदरक और गुड़ का जो रेशियो लेकर हमने ये गटागट तैयार किया है ना, उस रेशियो से तैयार गटागट खाने में खट्टे मीठे लगते हैं। अगर आप गुड़ की क्वांटिटी कम रखेंगे तो यकीन मानिए दोस्तों, गटागट इतना कड़वा बनेगा कि उसको बच्चे बिल्कुल भी नहीं खाएंगे। तो आप भी एक बारी मेरे मेजरमेंट के हिसाब से इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए और प्लीज़ रेसिपी अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ जल्द ही।